तो दोस्तों साउंड इफेक्ट डाउनलोड करने के ज्यादा कुछ नहीं करना मेरे भाई, यूट्यूब पर जाओ, यूट्यूब पे सर्च मारो पॉपअप। अब जैसे सर्च मारते हो तो आपको बहुत सारे मिल जाएगा। अब बट यहाँ पर करना क्या है, सो हे गाइस, आज इस वीडियो में बात करेंगे कि आप भी पॉपअप इफेक्ट साउंड डाउनलोड करना चाहते हो बट आपसे डाउनलोड नहीं हो पा रहा, उसका नाम नहीं पता है, तो डोंट वेरी भाई, आज वीडियो में बताएंगे कुछ इस प्रकार का एंड कुछ बहुत प्रकार का कैसे इजिली अपने मोबाइल से घर बैठे डाउनलोड कर सकते हो पॉपअप इफेक्ट एकदम आराम से, एकदम सरल तरीके से। जहां से मैं बताऊंगा वहां पर कोई भी माइक लाल तुमको यूट्यूब पर कोई भी कॉपीराइट क्लेम नहीं देगा एंड तुम्हारा चैनल डिलीट कभी नहीं होगा। ठीक है, तो चलिए दोस्तों आज की बात करते हैं। कोई भी इफेक्ट यूज करना हो, कोई भी पॉपअप यूज करना हो तो कैसे यूज करना है सब कुछ बताएंगे एंड यहाँ पर कौन सा वो नाम है, कैसे क्या करना है सब कुछ बताएंगे। ठीक है, तो दोस्तों आपको दो सोल्यूशन बताऊंगा, अगर इस दोनों सोल्यूशन नहीं पता है तो भाई समझ लो मेरे भाई, आज मैं बताऊंगा। ठीक है, तो सबसे पहले आपको यूट्यूब पर चल जाना है। यूट्यूब पर जाना है दोस्तों, यहाँ पर कुछ सर्च मारना है। क्या सर्च मारना है आपको, यहाँ पर सर्च मारना है पॉपअप साउंड इफेक्ट। अब दोस्तों जैसे सर्च मारते हो तो आपको बहुत सारा इफेक्ट आपको देखने को मिल जाएगा। बहुत सारे भाई लोग ऐसे सर्च मार रहे होंगे, ऐसे पॉपअप यहाँ पर साउंड देख रहे होंगे, तो देखिए दोस्तों यहाँ पर बहुत सारा साउंड इफेक्ट तो मिल जाएगा बट यहाँ पर आपको कॉपीराइट क्लेम भी मिल जाएगा। ठीक है, अगर आप यहाँ से डाउनलोड करते हो, यूज करते हो अपने चैनल पे, मान लो अच्छा कैसा व्यू चलेगा, भैया वहां पर कहीं कॉपीराइट क्लेम आएगा, हमारा चैनल डिलीट होगा, तो भैया हम क्या करेंगे, कुछ कर पाएंगे नहीं कर पाएंगे। ठीक है, तो देखिए दोस्तों यहाँ पर दिमाग लगा के आपको यूज करना है। यहाँ पर आपको जाना है, कोई भी चैनल पे विजिट करिएगा। यहाँ पर देखो भाई, कोई भी चैनल पे विजिट करते हो ना तो यहाँ पर ये देखो भाई, वो रियल बंदा है जो ये पॉपअप साउंड बनाता है, वही अपलोड किया है। क्या भाई ये क्यों फेक बंदा है, ये कोई और है भाई। मतलब यार देखो, जैसे मैं उड़े गए, मैंने यहाँ पे सर्च मारा, अब भाई यहाँ से मैं कोई डाउनलोड करके मैं ही अपलोड कर दूंगा। तुम मेरे चैनल पे विजिट कर रहे हो, आकर डाउनलोड कर रहे हो, अब भाई तुम यूज कर रहे हो तो भाई तुमको मैं कॉपीराइट क्लेम तो दे ही सकता हूँ। क्यों दे सकता हूँ भाई, मुझे मन करे तो दे सकता हूँ। अगर तुम रियल वाले से यूज करोगे तो वो तुमको नहीं देगा। आप कहोगे क्यों नहीं देगा, तो देखिए दोस्तों, अगर जो बनाता है, मेहनत करता है, वो आप प्रमोट करोगे, उसका वीडियो अपलोड करोगे, उसका मान लो आप बैकग्राउंड म्यूजिक यूज करते हो, इसका पॉपअप साउंड इफेक्ट यूज करते हो, तो भाई वो क्यों, मतलब क्यों तुमको देगा, नहीं देगा। ठीक है, तो ऐसे भी आता नहीं है, कोई भी आप पॉपअप यूज करते हो तो आपको कोई कॉपीराइट क्लेम नहीं आता है। ठीक है, तो ज्यादा कुछ नहीं करना है, यहाँ से जाइए डाउनलोड करो, बस सर्च मारो डाउनलोड करो। बस एक बात का ध्यान रखना, जो बंदा बना रहा है वही है, कोई फेक बंदा तो नहीं ना। ठीक है ना दोस्तों, जो पॉपअप बनाता होगा उसी चैनल पे जाकर विजिट करो एंड यहाँ पर बहुत सारे चैनल मिल जाएंगे जहां पर तुम बस पॉपअप मिलेगा एंड यहाँ पर कोई फालतू वीडियो नहीं मिलेगा। ठीक है, तो यहाँ से भी जाकर डाउनलोड कर सकते हो, ये पहला सोल्यूशन था। ठीक है, चलिए दोस्तों अब बात करते हैं दूसरे सोल्यूशन के बारे में, बहुत जेन्युइन है, बहुत ट्रस्टेड है। ठीक है, अगर आप यहाँ से यूज करते हैं तो आपको कोई भी माइक लाल यूट्यूब पे स्ट्राइक दे ही नहीं सकता। ठीक है, बहुत जेन्युइन है। ठीक है, अगर अभी तक वीडियो देख रहे हो तो भाई इसको भी देख लो मेरे भाई। ठीक है, तो ज्यादा कुछ नहीं करना है, यूट्यूब पे नहीं जाना है, यहाँ पर आपको जाना है क्रोम पे। अब दोस्तों अपने क्रोम वेबसाइट को ओपन कर लो। यहाँ पर डेस्कटॉप साइड में क्या कर लेना है, अपने वाटर स्टूडियो को ओपन कर लेना है। ठीक है, अब जैसे इसको डेस्कटॉप साइड में ओपन कर लेते हैं, अपने चैनल को लोगो पे क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद दोस्तों अपने योर चैनल पे जाइए। अब योर चैनल पे जैसे जाते हैं तो दोस्तों यहाँ पर आपको कस्टमाइज कर लेना है। जैसे कस्टमाइज करते हो अपने चैनल को तो दोस्तों यहाँ पर आपको डेस्कटॉप साइड पर रीडेट कर देगा वाटर स्टूडियो क्रोम पे। ठीक है, अब दोस्तों यहाँ पर जैसे ओपन होता है तो आपको थोड़ा मोड़ा वेट कर लेना है। अब जैसे यहाँ पर वेट कर ले तो यूट्यूब का लाइब्रेरी यहाँ पर जूम करके चल जाना है, यहाँ पर छोटा सा दिख रहा होगा म्यूजिक का लाइब्रेरी, वहां पर आपको क्लिक कर देना है। अब दोस्तों जैसे उस पर क्लिक करते हो तो यहाँ देखो यार बहुत हजारों, मतलब बहुत सारे यहाँ पर आपको म्यूजिक मिल जाएगा। मतलब म्यूजिक है जो भी दे रहा है ना, ये यूट्यूब आपको खुद प्रोवाइड कर रहा है, यहाँ से यूज करो। यहाँ से यूज करते हो तो आपको कोई कॉपीराइट क्लेम नहीं आता है। ठीक है, आपको भाई मैं तो म्यूजिक नहीं यूज करूंगा, मैं तो पॉपअप यूज करूंगा, मैं तो कुछ इफेक्ट यूज करने आया हूं ना, तो डोंट वेरी भाई। देखो यहाँ पर आपको सर्च मारना है साउंड इफेक्ट या पॉपअप साउंड इफेक्ट, आप सर्च मार देना। ठीक है, अब जैसे सर्च मारेंगे तो आपको यहाँ पर पॉपअप साउंड इफेक्ट आपको मिल जाएगा। ठीक है ना दोस्तों, आप इजीली यहाँ से भी यूज कर सकते हैं। ठीक है, तो दोस्तों यही कुछ सॉल्यूशन था, दो सॉल्यूशन बताया हूँ, एकदम ट्रस्टेड बताया हूँ। अगर आप यहाँ से यूज करते हैं तो आपके चैनल पे आप उनके कोई भी कॉपीराइट क्लेम नहीं देगा। अगर आप किसी चैनल के अरे गर्रे नल्ले बेजुगार के चैनल पे चल जाते हो, वहां से यूज करते हो तो आपके चैनल पे 100% कॉपीराइट क्लेम तो आ जाएगा। क्यों आएगा, क्योंकि भाई तुमने किसी और चैनल पे यूज किया, भैया जो रियल बना रहा है उसके पे से नहीं यूज किया। ठीक है, तो दोस्तों ऐसे यूज कर सकते हो इजीली घर बैठे एकदम फ्री में एंड यहाँ पर कोई कॉपीराइट क्लेम नहीं आएगा। ठीक है, तो दोस्तों मुझे उम्मीद है जो आपको वीडियो बताना चाहता था साउंड इफेक्ट कैसे डाउनलोड करते हैं, आपको इजीली आराम से तरीके से पता आ गया होगा। ठीक है, क्या आपको ये पहले पता था, कमेंट में बता दीजिएगा। अगर नहीं पता है तो भी, अगर पता था तो भी। ठीक है, वीडियो पसंद आता है तो लाइक कर देना, चैनल सब्सक्राइब कर दो, बेल आइकन उसको दबा देना, ऐसे मत कर जाना। ठीक है, तो बिना लवंडिया छेड़ते हुए वीडियो कर लेते हैं बंद। तब तक दोस्तों बाय बाय, जय हिंद भारत, हर हर महा